वेरीनेस ऑफ थी, ये थोड़ी पुरानी इंग्लिश है, दो तीन सदी पहले का शायर है, तो उसमें कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो मैं उसको एक्सप्लेन कर दूँगा आपको तर्जमा कर। स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट नो फॉर वेरीनेस ऑफ थी नार इन होप द वर्ल्ड कैन शो अ फिटर लव फॉर मी। वो कहता है कि मैं तुमसे उकता के कहीं नहीं जा रहा मेरे महबूब, और ना ही मैं समझता हूँ कि ये दुनिया इससे ज्यादा मुझे मोहब्बत दे सकती है। बट सिंस आई मस्ट डाई एट लास्ट इज बेस्ट टू यूज माई सेल्फ इन जस्ट दस आई फाइंड डेथ्स टू डाई। वो कहता है कि मतलब आखिर चूंकि मुझे मर जाना है और दुनिया से चले जाना है, तो मैं तो एक ये प्रैक्टिस कर रहा हूँ कि मैं मतलब जो है ना वो एक झूठी मूठी मरने की प्रैक्टिस कर रहा हूँ कि मैं आपसे दूर जा रहा हूँ, तो एक सिंबलाइज उन्होंने किया। और फिर आगे जो है वो उन्होंने कहा जस्ट नाइट सन वेंट हेंस एंड इज हियर टुडे। कल को सूरज गया था वो फिर वापस आ गया है। He hath no desire nor sense. उसके अंदर कोई जज्बात भी नहीं है ना उसको सेंस है। He hath no desire nor sense. Then believe me that I shall take speediest journeys than he. अपना जो एक एहसास से आ रही एक अपना सूरज है वो एक दिन जाता है डूबता है अगले दिन फिर वो भी आ जाता है। मैं तो फिर जज्बात वाला ऐसा मैं उससे ज्यादा जो है वो मेरे पास विंग्स हैं, मेरे पास पास उससे ज्यादा हैं। मैं जज्बात वाला इंसान हूँ, मैं तो फिर भी वापस आऊंगा। तो ये डेडिकेट मैं आपको एक छोटी सी नज़म एंड पे कर रहा हूँ। थैंक यू सो मच, थैंक यू वेरी मच।